आपने लॉगिन किया है thefirstnews.in। नगर के रेलवे स्टेशन पर आज भारत विकास परिषद के कार्यकर्ताओं ने यात्रियों के लिए शीतल पेयजल की व्यवस्था कर एक अनुकरणीय उदाहरण पेश किया है। भारत विकास परिषद के प्रांतीय सचिव ने जानकारी देते हुए बताया कि नगर अध्यक्ष ब्रजमोहन शास्त्री के निर्देशन में सभी कार्यकर्ताओं ने मिलकर प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी यात्रियों के लिए शीतल पेयजल की व्यवस्था का निर्णय लिया है। उल्लेखनीय है कि परिषद हर साल ग्रीष्मकालीन ऋतु में पेयजल की व्यवस्था करते हैं। इस अवसर पर ओम प्रकाश मोदी, गोविंद लाल रुवटिया, संपत प्रजापत, मोहन लाल प्रजापत, अजय रतन सोनी, डॉक्टर गजादान चारण, डॉक्टर एमएल वर्मा, राजेंद्र दादीच, सोमदत्त नेहरा सहित भारी संख्या में परिषद के कार्यकर्ता मौजूद थे। ताज़ा और बेहतरीन खबरों के लिए आप लॉगिन करें thefirstnews.in।